सो स्ट्रॉंग बिल्ड तर मला असं वाटतं बरोबर अख्खी ती शिप अगदी यु नो समुद्रा पार नेते कारण आपण आता का समुद्राच्या पास आहोत गोडवा महाराष्ट्राचा की प्रत्येक कलाकाराला वाटतं की त्यांनी मराठीत येऊन काम करावं हो। का सारे कल्चर इव्हन मराठी का लँग्वेज काँग्वेज मराठी कल्चर सब कुछ दिल सबकुच पो तिल मे महाराष्ट्र अपूर्वा नावाच्या मुलीची भूमिका निभावती आहे आणि अपूर्वाला घेऊन मी प्रेक्षकांपुढे येते आहे नमस्कार मित्रांनो मी पूझा हंच मीडियामध्ये तुमच्या सर्वांचं स्वागत आहे आज एक आगळ्या वेगळ्या ऑन लोकेशनला आली आहे ती ही मानसी बरोबर मानसी कुठल्या नवीन पाहुण्याला घेऊन आली आहे तू महाराष्ट्रात <laughs> <laughs> नवीन पाहुणा आणि नवीन हिरो आपल्या मराठीसाठी होय होय हे हिरो कोण आहे काय प्लीज आम्हाला इंट्रोडक्शन करून दे कारण की महाराष्ट्राला हे भाग्य आहे महाराष्ट्राचं की कोण व्यक्ती आम्हाला जाणून घेण्यासाठी आणि गोडवा महाराष्ट्राचा की प्रत्येक कलाकाराला वाटतं की त्यांनी मराठीत येऊन काम करावं खरंच ते आहे एनर्जी सोर्स ऑफ एनर्जी मला असं वाटतं हिरो जी आप खुद आपका इंट्रोडक्शन अँड वेलकम आय नो मराठी लिटिल वीट थोडा थोडा पता आहे सुरेन महापात्र मी ओडिशाचे भुवनेश्वरचे तो ये मराठी चित्रपट जय मन आतला मनातला ये हमने कोरोना से पहले शुरू किया था तो कोरोना आने के बाद थोड़ा ये होल्ड में आ गया अभी राइट नाउ वी आर गोइंग फॉर री शूट एंड टुडे इज द फाइनल पैकअप डे सॉन्ग का सीक्वेंस चल रहा है मैम के साथ तो इसमें हमारा एक थोड़ा मूवी <coughs> का कंसेप्ट ऐसा है लेट नाइन्टीस एंड टू थाउजेंड वन टाइप का एक आ, कंसेप्ट को लेकर आया है ये मूवी और इसी में बहुत सारे दिग्गज कलाकार है लाइक like, uh, उपेंद्र लिमोए देन uh, कमलेश सावंत जी अरुण नलावड़े uh, यतिन करियकर मानसी जी है द सुपरस्टार एंड मी एज ए वन ऑफ द लीड प्रोटैगनिस्ट ऋतुराज जी है एंड uh, संदीप गायकवाड़ सो मूवी इज इट्स ए काइंड ऑफ लव ट्राइंगल विथ इट्स ए मसाला मूड की जिसमें रोमांस देन एक्शन सब कुछ इसे भरपूर है पूरा बहुत ही अच्छा है ये और हमारा ये यूनिट भी जो है हमारा डायरेक्टर है जेम्स अंथोनी एंड डी ओ पी सुदर्शन सेनापति है तो दे आर डूइंग वेरी गुड एंड आज बैकअप हो रहा है तो हम लोग सब खुश है कि लाइक इतने दिन के बाद ये चीज़ें क्योंकि कोरोना से पहले ये शुरू हुआ था और अभी खत्म होगा एंड प्लानिंग टू रिलीज इन सेप्टेम्बर ये दो तीन महीने के अंदर इसका एडिटिंग वगैरह बाकी डॉपिंग वगैरह सब चीज़ें खत्म करके ये तीन लैंग्वेज में अभी इनिशियली रिलीज होगा उसके बाद में दूसरा लैंग्वेज में भी डॉपिंग करने का प्लानिंग रहे दैट इज ऑल अबाउट कैसी लग रही है मुंबई की धूप <laughs> मुंबई का मुंबई में मेरा ज़्यादा पहले से भी एक्सपीरियंस है मैं जब नाइन्टीज़ में मुंबई आया था लाइक इन नाइनटीन नाइनटी फाइव इधर तो मेरा इधर थोड़ा स्ट्रगलिंग पीरियड था तभी लाइक आई वॉज स्टडिंग तो सात साल रहा है मुझे मैं मुंबई में और मुंबई का सारे कल्चर इवन मराठी का लैंग्वेज एंड मराठी कल्चर सब कुछ पता है तो उस तभी का टाइम से दिल में है कि लाइक like, महाराष्ट्र में एक मूवी बनाओ बिकॉज बॉलीवुड द्रीम ड्रीम सिटी तो मूवी इधर बनाने का दो तीन ऑब्जेक्टिव है फर्स्ट ऑफ ऑल लाइक इट इज़ कमिंग अंडर बॉलीवुड सेकेंड पार्टी जो हमारा सब्सिडरी भी है लाइक मराठी चित्र मराठी मंडल में तो दैट इज़ वन ऑफ द एडवांटेज ऑफ दिस मेकिंग दिस मूवी इन दिस रीजन बहुत ही अच्छा लग रहा है सब लोग बहुत ही अच्छा है बहुत कोऑपरेटिव है और लोकेशन भी बहुत अच्छा मिला है हम लोग स्टार्टिंग किए थे नासिक से नासिक के बाद हम लोग किए फिर बाद में आ, आ, मड में मड देन आ, फिल्म सिटी में इसके बाद में ये लास्ट सीक्वेंस है और ये भी बहुत ही अच्छा लोकेशन है और सब लोग सपोर्ट किए हैं ये डोंगरी मुथन करके एक जगह है जो थाने के पास है दिस इज ए वेरी गुड प्लेस एंड इज द लास्ट ए सो ऑल आर हैप्पी हैप्पी द यूनिट इज कैन लुकेट दे आर पर एक चीज पूछना चाहूँगी आपने आपकी शुरुआत साथ आपने जैसे कहा कि आपकी ये इंडस्ट्री की शुरुआत मुंबई से हुई थी स्ट्रगलिंग पीरियड था मुंबई का और इट वॉज ए स्टडी मोमेंट नॉट एज ए मूवी बिकॉज आई हैव स्टार्टेड करियर एज ए मूवी लाइक वी हैव डन कपल इन टू थाउजेंड सिक्सटीन सो दर आफ्टर लाइक दो हज़ार सोलह में कुछ ओड़ीसा में कुछ मूवी बनाए थे एंड सम साउथ मूवी ऑल्सो आई हैव प्रोड्यूस लाइक चेन्नाई टू बैंकक लुंगी राजा मनातले दिस ऑल थ्री मूवीज वीच आर ऑल नॉट हाई बजट बट इट्स मिड बजट बट दिस मूवी वी मेड इट वेरी हाई बजट विथ इंक्लूडेड एवरीथिंग स्टार्टिंग फ्रॉम एक्शन एंड वी हैव टेकन ऑल बिग स्टार्स लाइक मानसी वन ऑफ द यू नो रीजन फॉर दैट Uh, so these are all planning, like going on. Let's see, like, it's up to God, like, how the success will be <laughs> because we are waiting since long time. Success belongs to those who wait. Why Mansi only? <laughs> yeah, she's the you know, dance queen, and I have uh, like. Uh, Saw her one of the song that is Harika uh, Wala, so that was uh, very <laughs> yeah, famous. And uh, she it's, you know, matching to the screen like what exactly we are looking at, like we have uh, that uh, three heroes are there. So for them, there should be like one uh, queen or one uh, heroine who will be really taking care of everything, and she can do that because there are a lot of uh, dance moment is there and acting wise, she is also very good, very supportive. She has also supported to us till end, starting from beginning. So thanks to her uh, first of all. एंड दिस एवरी ऑल ऑल एक्टर सो यू आर लाइक इवन यू हैव फ्यू एक्ट्रेस फ्रॉम उरिशा ऑल्सो सो यू हैव ए वेरी बेटरीन एक्ट्रेस फॉल दी महेश्वता मैडम शी हेज ऑल्सो एक्टेड इन दिस मूवी एंड वन मोर इज लिप्सा मिश्रा शी इज वन ऑफ द बेस्ट स्टार ऑफ दे आर ऑल्सो शी हेज ऑल्सो एक्टेड सो दिस इज गोईंग ऑन अँड दिस कॉन्सेप्ट इज माय ऑल ऑफ द थिंग्स इव्हन आय हॅव मेड सम ऍक्शन सिक्वेन्स लाईक हाऊ दाऊ इट वुड बी अँड दल दीन प्ले इट हज बाता रिक्षावालाची स्टेप आय कॅनॉटली भगवान थँक्यू खूप छान वाटत आहे खरं तर मला असं वाटतं की जेव्हा द कॅप्टन ऑफ द शिप इज सो स्ट्रॉंग अँड इज सो स्ट्रॉंग विल्ड तर मला असं वाटतं बरोबर अख्खी ती शिपच अगदी यु नो समुद्रा पार नेते कारण आपण आता समुद्राच्या पास आहोत खूप छान वाटलं बेसिकली सरांबरोबर काम करताना सगळ्या टीमबरोबर काम करताना जेम सर स्वत कारण ते दिग्दर्शन करत आहेत ते दिग्दर्शनाच्या खुर्चीवर बसले आहेत ॲज अ लीड कलाकार म्हणून किंवा लीड प्रोटॅगनिस्ट म्हणून मी एका आ, अपूर्वा नावाच्या मुलीची भूमिका निभवती आहे आणि अपूर्वाला घेऊन मी प्रेक्षकांपुढे येते आहे अफकोर्स या व्यक्तिरेखेचे भरपूर पैलू आहेत पण ते कसे आणि काय आहेत त्याच्यासाठी तुम्हाला संपूर्ण चित्रपट बघायचा आहे बाकी आ, बोलूयात त्यांना कट कर...